18 साल के बाद हमें ये फैसिलिटी मिली। पाकिस्तान में तो ये कोई कंसिडर भी नहीं कर सकता कि रोड के ऊपर ट्रैफिक पुलिस को इस तरह से कैबिन प्रोवाइड किए जाएंगे। तनकीद बराए तनकीद नहीं, तनकीद बराए इस्लाह होनी चाहिए। जो 3 to 4 आवर्स वर्क करेगा वो 30 to 35 मिनट्स जो है वो रेस्ट कर सकता है यहाँ पर। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान राहिल मुआविया। नाजरीन, इस वक्त हम माल रोड पर मौजूद हैं और मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि सिटी ट्रैफिक पुलिस की जानिब से जो इशारों पे वार्डन खड़े होते हैं, जो बेचारे धूप में गर्मी में खड़े होते हैं और वो ट्रैफिक को जो है ना वो रेगुलेट करते हैं। इसके अलावा लोगों को इशारों पर रोकते हैं और ट्रैफिक कवानीन की वायलेशन पर उनके चालान करते हैं। उनके लिए धूप में खड़े होने का कोई बंदोबस्त नहीं था, लेकिन लाहौर के अंदर ये एक स्पेशल इनिशिएटिव लिया गया है और इस तरह के कैबिन बनाकर उनको रोड्स के ऊपर नस्ब करना शुरू कर दिया है। इब्तदाई तौर पर ये 3 से 4 जगहों पर अब तक ये नस्ब हो चुके हैं। ये एक गोल सा कैबिन है और ऊपर से इसके ऊपर छत डली हुई है और जो इसके तराफ हैं वो सारे शीशे के बने हुए हैं ताकि अंदर ट्रैफिक वार्डन बैठ के बाहर भी देख सके कि ट्रैफिक की क्या सिचुएशन है। इसके अलावा इसके अंदर एक एसी लगा हुआ है, पानी के लिए जो है ना एक कूलर लगा हुआ है और इसके अलावा 2 लोगों के बैठने की इसके अंदर जगह है और चेयर्स लगी हुई हैं। ये अभी हम आपको अंदर से दिखाते हैं और इसके बाद फिर ये भी बताएंगे कि लोग इस पर क्या कह रहे हैं, क्योंकि लोग इस पर तनकीद भी कर रहे हैं। ये नाज़रीन आप देख सकते हैं कि ये इसके अंदर की सिचुएशन है। ये एक पानी का कूलर है और इसके अलावा 2 चेयर्स हैं और थोड़ा सा सामान रखने के लिए जगह है और इसके अलावा एसी लगा हुआ है, एसी चल रहा है। लेकिन ये जहाँ लगा है यहाँ पे जितने भी ट्रैफिक वार्डन्स हैं उन सबको यहाँ इकट्ठे बैठने की इजाज़त नहीं है। वो एक एक करके यहाँ बैठ सकते हैं और साथ में वो काम भी करेंगे और साथ यहाँ थोड़ी देर के लिए आराम कर लेंगे। इसके अलावा मैं अब लोगों की बात बता दूं तो लोग इस पे तनकीद करते हुए इस फैसले को अच्छा फैसला तो कह रहे हैं, लेकिन साथ ये भी कह रहे हैं कि अगर ट्रैफिक वार्डन अंदर बैठा रहेगा तो ये जो ट्रैफिक है इसको कौन रेगुलेट करेगा। ये सारी बातें जानते हैं। हमारे साथ यहाँ पे ट्रैफिक वार्डन भी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। माल रोड के इंचार्ज फहद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, क्या हाल है, कैसे हैं, इस फैसले को कैसे देखते हैं? आप लोग तो खुश होंगे यकीनन। डेफिनेटली बहुत बड़ा इनिशिएट है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का, आईजी साहब, सीसीपीओ साहब और स्पेशली हमारे सीटीओ साहब का कि 18 साल के बाद हमें ये फैसिलिटी मिली। और पाकिस्तान में तो ये कोई कंसिडर भी नहीं कर सकता कि रोड के ऊपर ट्रैफिक पुलिस को इस तरह से कैबिन प्रोवाइड किए जाएंगे। स्पेशली थैंक्स टू आवर सीटीओ साहब जिन्होंने ये इतना बड़ा स्टेप लिया। ठीक है, आप बड़े खुश हैं, लोग भी बड़े खुश हैं, लेकिन कुछ लोग तनकीद भी कर रहे हैं। वो कहते हैं कि जब जो ट्रैफिक पुलिस एहलकार हैं इसके अंदर बैठे रहेंगे तो ट्रैफक को रेगुलेट कौन करेगा? तनकीद बराए तनकीद नहीं, तनकीद बराए इस्लाह होनी चाहिए। हमारे जो ऑफिसर्स यहाँ पे बैठते हैं वो पूरी तरह से अपनी ड्यूटीज़ को जानते हैं कि किस टाइम उन्होंने ड्यूटी परफॉर्म करनी है। हमारी आवाम को किस टाइम ज़्यादा ज़रूरत है, कम ज़रूरत हो दैन फिर भी हमारे 2 से 3 लोग अवेलेबल होते हैं। और जब पीक आवर्स होते हैं रश के या कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बनती है तो हमारी जितनी जैसा भी एटमॉस्फेयर हो, जितनी भी गर्मी हो, सर्दी हो, हमारी तमाम स्ट्रेंथ अवेलेबल होगी बाहर रोड पे। सर, मुझे ये बताएं कि यहाँ पे इस इशारे पे आपके एट ए टाइम कितने लोग मौजूद होते हैं ड्यूटी पर? 6 to 7 हमारे जो ऑफिसर्स हैं वो एट अ टाइम यहाँ पर अवेलेबल होते हैं। ठीक है, तो उनमें से कितने लोगों को यहाँ बैठने की इजाज़त मिलेगी और उसके लिए आपने क्या जो है ना वो SOPs बनाए हैं? यही ना हो कि बाद में ऑफिसर्स आपने मतलब आपस में लड़ते रहे कि मैंने बैठना है, मैंने बैठना। नहीं, दे आर ऑल आर मैच्योर। ऐसे कोई बात नहीं है कि लड़ते रहेंगे कि मैं बैठूंगा या मैं बैठूंगा। जिसको ज़रूरत महसूस होगी वो खुद ही बैठेगा। कि एक्चुअली वर्कलोड इतना है, हर बंदे को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पता है कि मैंने अभी काम करना है। 1 से 2 लोग होंगे जो बैठ सकेंगे यहाँ पर। ठीक है, तो वो बारी बारी बैठेंगे या उनके लिए कोई तरीक़ाकार आपने बनाया? बिल्कुल तरीक़ेकार है। जो 3 to 4 आवर्स वर्क करेगा वो 30 to 35 मिनट्स जो है वो रेस्ट कर सकता है यहाँ पर। ठीक है, ठीक है। जो 3 से 4 घंटे ड्यूटी कर लेगा उसके बाद 7 से 8 लोगों में से 2 लोगों को इजाज़त होगी कि वो को तकरीबन 30 को मिनट यहाँ बैठ के आराम कर सकते हैं। ये लाहौर के अंदर नस्ब होना शुरू हो गए हैं और सिटी ट्रैफिक पुलिस के जो एहलकार हैं उनके लिए ये बहुत एक मुफीद चीज़ है, क्योंकि बहुत धूप है और धूप में खड़ा होना यकीनन इंसान के बस की बात नहीं है। सो इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।